ये भी कहा जा रहा है कि उत्थे डेरे बिच ही ड्रेस तैयार हुई सी, इहदे बारे कोई लग्या पता तुहानू? स्पोक्समैन छबी दी 24/1/2008 नूं रोजाना स्पोक्समैन च, इहदे विच इह बेअंत सिंह नां दे साधु ने इह कहा सी वी जिहड़ी इह ड्रेस है उह डेरे दे विच ही तैयार होई सी, ते उहने इह उहदे विच जिक्र भी कीता, उहने नाम भी लिया वी इस फलाने साधु ने तैयार कीती सी। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਫੀਲਿੰਗ ਤਾਂ ਹਰਟ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਫੋਟੋ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਫੋਟੋ ਤਾਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ ਵੀ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਬਾਕੀ ਉੱਥੇ 20-25 ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦਾ ਸਰਸੇ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗੇ ਆਪਣੇ ਸਲਾਬਤਪੁਰੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਰ ਸੰਪਰਕ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ। ਜਿੱਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟੀਨਿਊ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ, ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੰਪਲੇਂਟ ਪਾਈ? ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ, ਜਿਹੜਾ ਰਸਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੰਚਾਰ ਦੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੇ ਡਰੈਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਨੀ ਪਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੰਚਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੇਮ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕਾਪੀ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਰਦਾ। ਕਮਰ ਕਸਾ, ਕਲੰਗੀ, ਹੋਰ ਕਾਫੀ ਸਮਾਨ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਉਹ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਛਪਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਦੇਤਾ ਸੀਗਾ ਪਰ ਇਹ ਕਿਹਨੇ ਛਾਪਿਆ, ਕੱਪੜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ, ਡਰੈਸ ਕਿਹਨੇ ਸੀਤੀ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਟਰਨ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਪ੍ਰੋਪਰ। ਉਹਨੇ ਡਰੈਸ ਦਿੱਤੀ, ਇਹ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਤੱਥ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚਾਈ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮਣ ਨੇ ਜੋ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹ ਰੈਫਰ ਕਰਕੇ DGP ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੈਰ ਕੀ ਮਕਸਦ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਪਦਾ ਵਿਊ ਦੇ ਚੁੱਕਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੌਰਾਨ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਅਤੇ ਡੇਰਾ ਸਰਸਾ ਮੁਖੀ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀ ਪੁਸ਼ਾਕ ਪਾਉਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਫਿਰ ਸੁਰਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਨੇ ਪੁਸ਼ਾਕ ਪਹਿਨੀ ਸੀ ਉਸਨੂੰ ਗਿਫਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਉਹ ਡਰੈਸ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਇਹ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਤੱਥ ਕੀ ਨੇ, ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਆ, ਬਾਕੀ ਉਹ ਡਰੈਸ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਡੇਰੇ 'ਚ ਤਿਆਰ ਹੋਈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਤਹਿਕੀਕਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀ ਸਾਰੇ ਕਸਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਵਕੀਲ MS ਜੋਸ਼ੀ ਨਾਲ। ਜੋਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡਰੈਸ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਉਹ ਗਿਫਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਿਲੀ ਕਿਸੇ ਵੱਲੋਂ, ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਕਿਹਨੇ ਗਿਫਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਡੇਰੇ 'ਚ ਤਿਆਰ ਹੋਈ? ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਉੱਠੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਗੁਰਮੀਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਸਿੰਘ ਨੇ IO ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਦੋਂ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਹੋਇਆ 20/5/2007 ਨੂੰ ਕੁਤਵਾਲੀ ਬਠਿੰਡਾ ਵਿਖੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੀ ਸੈਂਕਸ਼ਨ ਵੀ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਸੀਕਿਊਸ਼ਨ ਦੀ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ CGM ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨੋਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕਰਤੇ ਤੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ 'ਚੋਂ ਐਂਟੀਸਪੇਟਰੀ ਬੇਲ ਪਾਈ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਤੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨ ਲਈ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਬਕਾਇਦਾ 24/7/2007 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 30/5 ਤੱਕ ਕੋਈ 15 ਵਾਰੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ 30/7/2007 ਨੂੰ ਜਦੋਂ IO ਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿਰਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਨੂੰ ਫੋਰਮਲੀ ਅਰੈਸਟ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬੇਲ 'ਤੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਤੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ DSP ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਨਾਲ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ, DSP ਸੁਰਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੰਟੈਰੋਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਦੀ, ਕਈ ਵਾਰ ਸਰਸੇ ਆਫਿਸ 'ਚ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਡੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਜਿਹੜਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਇੰਟੈਰੋਗੇਸ਼ਨ ਕੋਈ 15-20 ਵਾਰੀ ਇੰਟੈਰੋਗੇਸ਼ਨ ਹੋਈ। ਪਰ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ SP ਆਪਣਾ ਕੌਸ਼ਲ ਨੇ, ਨਰਿੰਦਰ ਕੌਸ਼ਲ ਨੇ ਇੱਕ ਐਫੀਡੈਵਿਟ ਫਾਇਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਕੋਆਪਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਡਰੈਸ ਇਹ 29/4/2007 ਨੂੰ ਸਰਸੇ ਪਾਈ ਸੀ
ते अमृत का जो सिस्टम करया सीगा। इस तरह सलाबतपुरे 13/5/2007 नूं पाई सीगी जिहड़ी, ते ये ड्रैस सेम सीगी, ते ये जिहड़ी हैगी है ये हैंडओवर करती थी डेरा हैड ने आईओ नूं, ये पुलिस नूं हैंडओवर करती थी। लेकिन जिहड़ियां बाकी जिवें उह कड़ाहे जिहदे च अमृत का समान तैयार किया जां उह कमर कसा कलंगी होर काफ़ी समान सीगा जिहड़ा, ते उहदे बारे जां मैगजीन जिहड़ा बड़ा सुंदर मैगजीन छपाया जी सारियां फोटो वाला, उह भावें देता सीगा पर इह किहने छापिया, कपड़ा कित्थों आया, ड्रैस किहने सीती, इन्हां ने रिटर्न बहुत बारी उन्हों नोटिस दिते भी जवाब देवे प्रॉपर। उन्होंने जिहड़ा प्रेस फोटोग्राफर ती डेरे का तिलक राज उन्हों भी इंटैरोगेट किया, डेरे का वाइस चेयरमैन है पी आर नैन डॉक्टर पी आर नैन उन्हों भी इंटैरोगेट किया। इस तरह तिलक राज है जिहड़ा सच कहूँ अखबार का जिहड़ा संपादक है उन्हों भी इंटैरोगेट किया, पर वो सारे जिहड़े सीगे डेरा हैड के कंट्रोल थले कोई खुल के गल दस नहीं रहे सीगे। ये गल चलती रही है तो अखीर जिहड़ा हैगा वो बार बार जिहड़ा इनवैसटिगेशन ज्वाइन करके उहदी हाई कोर्ट वल्लों जिहड़ी बेल है बाबे दी कन्फर्म हो गई सीगी। लेकिन इहदे विच जिहड़ा हैगा नो डाउट केस बहुत बनता सीगा, पर जदों कैंसलेशन रिपोर्ट पाई पंजाब पुलिस ने बठिंडा की कोर्ट च, तो उहदे नाल एक एफीडेविट लाया भी रजिंदर सिंह ये कहिंदा है सिद्धू रजिंदर सिंह जिन्हें एफ आई आर दर्ज कराई सी जिहड़ा कंप्लेनेंट सी कि भी जिहड़ा जदों बाबे ने जिहड़ा सुहांग रचिया गुरु गोबिंद सिंह जी असी ड्रैस पहनी है आई वॉज नॉट प्रेजेंट देयर मैनू उत्थे मैं नहीं देखिया, तो यह इस आधार पर जिहड़ा हैगा वह केस नूं जिहड़ा खत्म करन दी कोशिश की गई सी। बाद च कंप्लेंट रजिंदर सिंह ने अपना पक्ष रखिया सीगा भी ये तो मेरे साइन बिल्कुल है नहीं गए, तो जिहड़ा कैंसलेशन सी जी एम ने एक्सैप्ट कर ली सी उहदे अगेंस्ट जिहड़ा तीन धिर जिहड़ियां हैगियां ने रजिंदर सिंह ते जसपाल सिंह वगैरह सिख श्रद्धालु जिन्हां ने वो हाई कोर्ट दे विच उस ऑर्डर दे अगेंस्ट आए हुए ने जिहड़ा कैंसलेशन एक्सैप्ट करन वाला है। ये मामला हुण हाई कोर्ट च पेंडिंग है। जिहड़ा तुसीं पहलां डेरे नाल जुड़े रहे हो कि सुखबीर बादल तो आ रहा बार बार कि उन्हें ड्रैस दी, इस किन्ने क तथ्य तुहाडे कोल की है, किन्नी क सच्चाई है? देखो मैं ये बारे की कह सकदा, वो डेरा प्रेमण ने जो बयान दिता सी वो रैफर करके डी जी पी ये पता नहीं इन्हां लोकां दे खैर की मकसद इहदे पिछे हो सकदा भी इदां इन्हां ने क्यों कहा। हालांकि मैं तुहानूं पहलां भी आपदा व्यू दे चुक्या भी इन्हां दी सरकार मार्च 2007 च बनदी है ते 29/4/2007 नूं उह डेरा मुखी इदां दी गल करदा है। मेरे हिसाब च अकाली लीडर कोई भी है जिहड़ा उह जिहड़ी आपदी मसां बनी सरकार नूं खराब करन दे लई इदां दी, क्योंकि सब नूं पता भी गुरु गोबिंद सिंह सवांग रचन नाल गड़बड़ बहुत बद सकती है, बधी भी बहुत ज़्यादा थोड़े सामने भी कलैश होया डेरा सच्चा सौदा का बाइकाट करना पाया अकाल तख्त वालों, तो ये मेरे वालों मैं पहला भी ना करी ये चीज़ तो गलत है। लेकिन नाल दी नाल जिहड़ा बाद च कैंसलेशन रिपोर्ट फाइल हुई जां माफ़ी वाला प्रकरण है वो उहदे विच हो सकदा डेरे नाल कोई बाद च इन्हां दा समझौता हो गया होवे। वीरपाल कौर इन्ने साल बाद उठ के बोल गई ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿਉਂ ਇਹ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਗੱਲ ਉੱਠ ਗਈ, ਜਦਕਿ ਰਾਮ ਰਹੀਮ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ 8-9 ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮਤਲਬ ਜਾਂਚ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਪੈਰਵਾਈ ਹੋ ਜਾਏ ਹੋਰ ਕਈ ਸਾਲ ਸਜ਼ਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਨੂੰ? देखो ये बारे वीरपाल ने क्यों कहा ये बारे मैं तो कुछ कह नहीं सकता, मैं तो इन्ना क मेरा आइडिया है, अरे सही गल है भी ये जो एलीगेशन है मैं सियासत सियासत प्रेरित हो सकता ये कोई सच्चाई नहीं, तो बाकी जो लेटर ऑन दी पोजीशन की सच्चाई है वो सारी दुनिया जानती है, वो मैं कहने की लोड़ नहीं। ये भी कहा जा रहा कि उत्थे डेरे बिच ही ड्रैस तैयार हुई सी, ये बारे कोई लग्या पता तुहानूं? लग्या पता दी गल नहीं हैगी, ये थोनू मैं दस्या सीगा भी एक डेरे का साधु है अपना उहने न्यूज लाई सी, डेरे का ट्रेजर भी रहा, तो उन्हें खबर छापी सी ये अखबार के बच्चे मेरे पास पई है जो तुम देखो स्पोक्समैन छपी थी 24/1/2008 रोजाना स्पोक्समैन च, ये ये बेअंत सिंह नाँ के साधु ने यह कहा भी जी ड्रैस है वह डेरे के बच्चे ही तैयार हुई सी, तो उन्हें ये जिक्र भी किया, उन्हें नाम भी लिया भी इस फलाने साधु ने तैयार की सी। ਇਹਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਪੱਖ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੇ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਮਾਮਲੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਮਾਮਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਉਛਾਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਠੀਕ ਹੈ
जिहड़ा किसी ने जुर्म किया कानून मुताबक सज़ा होवे। इह जिहड़ा बाहर बयानबाजी शुरू हो जाती है इहते भी तो रोक लगनी चाहिए कि नहीं? बयानबाजी तो चल आप किसी नहीं रोक सकते, अगला अपने कॉन्सीक्वेंस फेस करने जिम्मेवार होंगे। पर यह जो मामला सीगा जो कैंसलेशन पाई गई, हालांकि जे रजिंदर सपोज करो कह भी दिता मैं उत्थे है नहीं सीगा, तद भी यह केस खत्म होने वाला है नहीं सी, क्योंकि अखबार चाड़ा हुई थी, दुनिया ने देखी थी, लोगों की रिलीजियस फीलिंग तो हर्ट हुई सी फोटो में देख के। फोटो तो झूठ नहीं बोलती वो इदा का कम होया होया, बाकी उत्थे 20-25 हज़ार बंदा सरसे सीगा ते उत्थे तो बहुत ही ज़्यादा सीगे अपने सलावतपुरे बहुत वड्डे। उन्होंने जो कोई भी जे मेहनत करके इन्वेस्टिगेटर संपर्क करते तो बहुत सारे लोगों ने दसना से भी ये साढ़े सामने होया जी इदा गल। तो एक दूजी गल ये है बई सपोज करो ये पंजाब सरकार की कोई मजबूरी होगी उस समय जां किसी भी वजह नाल केस नूं कैंसलेशन च पाता थी, डेरा मुखी ने यह जिद दे विच कंटिन्यू भी रखिया है बहुत सारा। हरियाणे च किहड़ा सिख नहीं बैठे, उन्होंने क्यों नहीं कोई कंप्लेंट पाई? उस तों बाद यह कंटिन्यू करता रहा बाबा, जिहड़ा रस्म हैगी है अमृत संचार की, भावें उन्हें ड्रैस तो नहीं पहनी पर अमृत संचार की जिहड़ी सिस्टम है उन्होंने सेम तरह का वह कॉपी करके काफ़ी देर फिर भी करता रहा। तुहानू यह लगता कि जो सिख भावना मनु ठेस पहुंची उहदा वाकई गंभीरता नाल केस चलाउणा चाहीदा सी? जो धरावां ने उहदे तहत हो सकता हुण तक पहले वो जिहड़ा डेरा मुखी अंदर हुंदा जे वह गंभीरता नाल केस चलाउंदे नहीं? ये तो देखो गल है भी पंजाब च मसा शांति आउंदी है ते ए है तो बहुत वड्डी है यह जी हरकत सीगी जिहदे नाल फिर पंजाब दी शांति नूं अग लग गई सी, बहुत बंदियां दा नुकसान भी होया, इंजर्ड भी होए, फाइनैंशियल ते व्यापारक नुकसान, लोगों दीआं दुकानां साड़ियां गईआं, डब्बल काफ़ी दुकानां सड़ गईआं सीगीआं। तो है तो यह बहुत वड्डी गल सीगी, अनरेस्ट पैदा करता सीगा पंजाब च, पर चलो सरकारां दा आपदा हिसाब किताब हुंदा है, उन्होंने सरकारां नूं भुगतना पैंदा ते सियासी पार्टियां नूं एक मैजा जरूर भुगतना पिया भी है। सो असी गल कीती सीनियर एडवोकेट MS जोशी नाल, और जो पोशाक दा मामला कहा जा रहा है कि सुखबीर सिंह बादल ने वह भेट की उहदे बारे हजे कोई तत्थ स्पष्ट तौर पर नहीं हो सके, आने वाले दिनों यह बयानबाजी का मुद्दा बनया रहेगा। पर एक गल साफ है, जदों राम रहीम गुरमीत सिंह ने सिख धर्म का अपमान किया, गुरु गोबिंद सिंह का सवांग रचाया, उस तरह की कपड़े पहने सवांग रचाया तो कलगी भी लाई, वो सिख भावनावां नूं ठेस पहुंची। जे सरकार चाहती तो बनती कार्रवाई समय सिर की जा सकती सी, पर केस वापस लैण लई कैंसलेशन रिपोर्ट कोर्ट के पेश की, कारण जरूर अकाली दल लोगों के निशाने ते है ते रहेगा। इहदा जवाब जां इस मामले ते हुई कताही दी जिन्हां तक अकाली दल माफ़ी नहीं मंगता उन्हां तक ये मामला गर्म रहेगा। इस कारण सुखबीर सिंह बादल ते बार बार होर तरह के जिहड़े दोष भी लग रहे हैं। चाहीदा यह है कि अकाली दल नूं पूरे पक्ष लोगों सामने रखने चाहिए ने कि कित्थे गलतियां हुई, ये गलतियां नहीं होनिया चाहिए सी, जे गलतियां हुई उहदे लई सातों स्पष्ट असी माफ़ी मंगते हैं। अकाली दल नूं घट्टो घट्ट ये जरूर कहना चाहीदा क्योंकि वो पंथक पार्टी कहाउंदी आ ते लंबे समय तो पंथक मुद्दे अकाली दल चुकता रहा, अगर ये ना किया तो अकाली दल नूं आने वाले समय के होर खमियाजा भुगतना पड़ेगा। कैमरामैन कुलजिंदर सूद के नाल दर्शन सिंह खोखर चंडीगढ़। हुण तुसी देख सकते हो ग्लोबल पंजाब टीवी नूं, डाउनलोड करो साडी ऐप एंड्रॉयड जां iOS ते फ्री विच रोकू अते Amazon Fire TV ते जां Apple TV ते, नाल ही देख सकते हो लाइव स्ट्रीमिंग www.globalpunjabtv.com ते।